एक सुंदर राज्य में एक दयालु प्रिंस रहता था। उसे प्रकृति और जानवरों से बहुत प्रेम था। एक दिन उसने घायल पंछी को जंगल में तड़पते देखा। प्रिंस उसे महल ले आया और उसकी देखभाल की। कुछ दिनों में पंछी ठीक हो गया, लेकिन वह रोज प्रिंस के कंधे पर बैठकर उससे बातें करता। एक रात पंछी ने जादू से प्रिंस को दुश्मनों की साजिश बता दी। प्रिंस ने समय रहते राज्य बचा लिया। अगली सुबह पंछी उड़ गया, पर दोस्ती अमर हो गई।